हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गणेश कुमार और आज के इस वीडियो में मैं आपको इंटेक्स एक्वा 3G प्रो का मैं आपको इसका ये बैटरी कनेक्टर लगाना बताऊंगा। आप देख सकते हैं ये मुड़ चुका है, जिसकी वजह से बैकअप नहीं होता और चार्ज नहीं होता कई बार। तो आज हम इसे चेंज करेंगे, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले नट बोल्ट आप इसे खोल के पूरा फ़ोन खोल सकते हैं। हमें ये जैक चेंज करना है, तो मैं आपको बताता हूँ। इससे पहले आप पूरा खोल लीजिए मोबाइल। ये हमारा टच का पत्ता है, ये टच की वायर है। और टच के पत्ता हटाने के बाद हम डिस्प्ले का पत्ता हटाएंगे। ध्यान से देखिएगा, खासकर हमें इसे पिन से बिल्कुल नहीं कर रहना है, क्योंकि अगर पिन से करेंगे तो ये डिस्प्ले के पत्ते में प्रॉब्लम आ सकती है। तो हमें सिंपली हमें अपने नेल यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, इसको ऊपर उठाना है और अब हम इसे पीछे करेंगे। इसे धीरे धीरे पीछे खींचेंगे तो ये बाहर आ जाएगा। ये कैमरे का ही हो सकता है, कैमरे का पत्ता आप इसे यहाँ से ऐसे खोल सकते हैं, या इसे नहीं भी खोलोगे तभी भी चलेगा। इसे मैं वापस बंद कर देता हूँ। अपने बटन का खास कर ध्यान रखना है, क्योंकि वो चिपका होता है। और ये मैंने बटन भी निकाल दिया। इसका कैमरे का भी पत्ता निकाल देते हैं। ये है वाइब्रेटर हमारा, जिससे हमारा फ़ोन वाइब्रेट करता है। ये हमारा माइक, जिससे हमारी बात होती है। आपको खोलते समय इस बात का खास ध्यान होना चाहिए कि मदरबोर्ड पे कहीं पेचकस ना लगा हो, नट ना लगा हो। इस पत्ते को हमने उंगली से नहीं खींचना है, ध्यान से हमने इसे इसके नीचे ब्लेड लगा के करना है, ताकि ये आसानी से ऊपर आ जाए। देख सकते हैं आप। ये देखिए, तो हम इसे अलग रख देते हैं। तो जैसा कि मैंने बताया था, इसको करने के लिए हमें मशीन चाहिए होती है। ये रही हमारी मशीन। इसे हिंदी में हक्कू भी कह सकते हैं, जिससे गर्म हवा से ये
जैक लगाएंगे हम। तो चलिए शुरू करते हैं। तो बस इतनी। तो दोस्तों हमें इस बात का ख़ास ध्यान रखना है कि हमने इसे हीट मार के निकालनी है और इसके आसपास कहीं हीट बिल्कुल भी नहीं लगनी चाहिए। जिस चीज़ को हमने बदलना है उसी पे हीट लगनी चाहिए सिर्फ। तो हमने मशीन चालू कर लिया है। मशीन को हम 4.5 पे रख सकते हैं, 450 पे। हीट आप 7 पे रख सकते हैं। तो मैंने एक ख़ास बात बताई है कि अगर इसको जैक हमें चार्जिंग पिन कनेक्टर को चेंज करना है कि ये मदरबोर्ड बिल्कुल नहीं हिलना चाहिए। तो ये ना हिलने के लिए मैंने इस पर थोड़ा सा ये मशीन रख दी है। कैमरा थोड़ा साफ़ नहीं हो पा रहा है, जस्ट 1 मिनट। तो मैंने पहले भी कहा था आप इस पे कोई चीज़ रख लें ताकि ये हिले ना। हमने सिर्फ इसी पे हीट मारनी है जो चीज़ हमें बदलनी है, और किसी पे हीट नहीं लगनी चाहिए। इस बात का हमें ख़ास ध्यान रखना है। तो ये देखिए हमारा जैक निकल चुका है। मैं मशीन ऑफ कर देता हूँ। ये देखिए हमारा जैक साफ निकल चुका है। आपका मदरबोर्ड थोड़ा गर्म हो चुका होगा। तो अब हम इसमें नया लगाएंगे। ये रहा हमारा नया जैक जो हम इसे लगाएंगे। तो चलिए मैं इसको आपको शॉर्टकट आसान से तरीके से बता देता हूँ कि आप इसे कैसे लगा सकते हैं। तो आपको इसे थोड़ा सा तोड़ना होगा। ध्यान से देखिए कैसे तोड़ सकते हैं। इसके ऊपर की चीज़ें हल्की हल्की हमें ऐसे तोड़नी होगी। मुझे लगता है इसे काट सकते हैं, काट भी सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं काटे बिना भी लगा सकते हैं, या हल्का सा काटने के बाद ये कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन मैं सोच रहा हूँ ऐसे ही लगाऊँ। तो सबसे पहले आपका काविया गर्म होना चाहिए। तो
मैं काविया थोड़ा साफ़ कर लेता हूँ। और ये पेस्ट से थोड़ा सा लगा होना चाहिए यार भाई गाने तो हमें इस पेस्ट को लेके हमें इस पे अच्छे से लगा लेना है। अब हमें उसी पोजीशन पे सेम रखना है जैसे कि वो पहले लगा हुआ था। इसे हम थोड़ा सा टांके बढ़ाएंगे ताकि लगाते वक्त ये आपस में अच्छे से जुड़ जाए। तो फिर से मैं मशीन चालू करता हूँ और इसके बाद नीचे से हीट मार के इसे नीचे को बिठाऊंगा दबा के। हमें इस बात का ख़ास ध्यान रखना है कि ये ज़्यादा हीट ना पड़े, वो जैसे ही चिपक जाए बस आप मशीन हटा सकते हैं। और ये हमारा जैक लग गया। दूसरी बात, जब हम नीचे से हीट मारते हैं तो नीचे कोई आईसी नहीं होनी चाहिए। तो अब आप ये देख सकते हैं ये बिल्कुल अच्छी तरीके से लग चुका है। और अब हम इसे चेक करना है फ़ोन को। तो अब हम इसे पैक करेंगे और फिर इसे चेक करते हैं। चलो। और अगर आपको कुछ मिसिंग लगे तो आप हल्का सा यहाँ से ध्यान से देख के वहाँ पे हम थोड़ा थोड़ा टांके लगा सकते हैं। इसके लिए आपको काविया ध्यान से लगाना होगा तीनों पॉइंट पे। तो अब हम इसे पैक करते हैं और पैक करके चेक करते हैं। तो सबसे पहले हम मेन अपना ज़रूरी काम चेक कर लेते हैं जो हमें चाहिए। डिस्प्ले की मैं वायर को जोड़ देता हूँ, पत्ते को लगा देता हूँ। को उसी पोजीशन से ध्यान से लगाना होगा, जल्दबाजी में काम ना करें। और ये देखिए लगने के बाद मैं इसे बंद लॉक कर देता हूँ। लॉक करने के बाद तो ये मेरा छोटा सा मशीन है, इसके अंदर बैटरी फिक्स करके मैंने बनाया है और ये मार्केट में भी मिलता है।
ये मशीन हर एक फ़ोन के लिए है, जिससे कि अगर बैटरी ना हो तो हम इससे चेक कर सकते हैं। ये हमारा प्लस, ये हमारा माइनस। अब हम फ़ोन चालू करके देखना है हमने। तो ये देखिए हमारा मीटर का पॉइंट भी बढ़ जाएगा और हमारा फ़ोन भी चालू हो चुका है। तो हमारा जैक लग गया है। तो थैंक यू दोस्तों मेरी इस वीडियो को देखने के लिए, और बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही और वीडियोस बनाऊंगा जिससे आपकी काफ़ी हेल्प होगी। सो थैंक यू दोस्तों, जय हिंद।